માંડવીના પાતાળેશ્વર ટ્રસ્ટના મહંતશ્રી દીપતાનંદજી સ્વામીના જણાવ્યા અનુસાર ભૂમાફિયા અને અમુક ભ્રષ્ટ અધિકારીઓની મિલી ભગતથી એ ટ્રસ્ટની જમીન બારોબાર વહેંચી નાખવામાં આવી એવી એ ટ્રસ્ટના મહંતશ્રી દ્વારા મૌખિક તેમજ લેખિત રજૂઆત સાહેબશ્રી પાસે કરવામાં આવી રફીક રાયમાં जमीनों को भ्रष्टाचारी लोगों ने जो, जो संपत्ति को खाने के लिए गैर गैरकायदेसर कब्जा छोटे कागज़ बनाया और कब्जा करने की जो षडयंत्र चल रही है तो उस एफ आई में पुलिस प्रशासन जो नीचे वाले ये एफ वगैरह जो सपोर्ट कर रहे थे तो मैं तो आज सरकार की इस फैसले से और ये डिसीजन से जो ऊपर से साहब आए हैं डीजीपी साहब ने ये बहुत बड़ी शुभ अवसर है और कच्छ वासियों के लिए एक संदेश है कि आपकी न्याय अगर नीचे नहीं होती है तो ऊपर अधिकारियों तक आप जाएं जिससे आपकी सुनवाई हो सके सत्यता को कोई छिपा नहीं सकता कहते हैं सत्य परेशान होता है पराजित नहीं होती है तो ऐसे जो सीट पे बैठे हुए उच्च अधिकारी हैं इनके लिए मैं मंगल कामना करता हूँ कि अपनी दिशा और दृष्टि को सत्य की नजर पे बढ़ाएं और भ्रष्टाचारियों के खिलाफ चाहे वो अधिकारी हो उसके खिलाफ कार्रवाई करें सत्य को बाहर लाने का काम करे इतने ही कहते हुए जय श्री राम